सत श्री अकाल जी, मैं गुरिंदर सिंह कोटकपुरा। साडे चैनल ते तुहाडा सारयां दा स्वागत है। जिवें पिछले लंबे समय तो पंथक मुद्दयां बारे, पंथक विचारधारा बारे, सिख सिधांतां बारे जां इस तरह के होर भखदे मसलियां बारे विचार चर्चा चलती रहिंदी है। 1978 दे विच नकली निरंकारियां दे हत्थों सिंह शहीद हुंदे ने। 1984 दे विच जून 1984 ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਵਾਪਰਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਮੇਨ ਅਸਥਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ, ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸਮੇਤ 37 ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਤੇ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਫੌਜ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬੜਿਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਨਵੰਬਰ 1984 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਹੁੰਦਾ, ਦਿੱਲੀ, ਕਾਨਪੁਰ, ਬੋਕਾਰੋ ਸਮੇਤ ਹੋਰ ਅਨੇਕਾਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਈਏ ਤਾਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ 4 ਫਰਵਰੀ, ਅੱਜ 4 ਫਰਵਰੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੋਂ 37 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 4 ਫਰਵਰੀ 1986 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਵਾਪਰਿਆ ਉਹਦੀ ਚਰਚਾ ਕਰੀਏ, ਅਤੇ 14 ਅਕਤੂਬਰ 2015 ਨੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਵਾਪਰਿਆ ਉਹਦੀ ਸਮਾਨਤਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ, ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਬਾਰੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਰਿਪੋਰਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ। ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਕਰੋ। ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਖੇਚਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਸਤ, ਮਿੱਤਰ, ਭੈਣ ਭਰਾ ਅਤੇ ਜਾਣਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਸ਼ੋਅ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੂਗਾ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰੀਏ ਗੱਲ 4 ਫਰਵਰੀ 1986 ਨੂੰ ਨਕੋਦਰ ਵਿਖੇ ਵਾਪਰੀ ਉਸ ਘਟਨਾ ਦੀ, ਜਦੋਂ 4 ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਗਮ ਹੋਇਆ। ਉੱਥੇ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਲਿੱਤਰਾਂ, ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਲਿੱਤਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਣਹਾਰ ਬੇਟਾ ਭਾਈ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਿੱਤਰਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ 37 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਲੜਦੇ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਲੜੂੰਗਾ, ਅਖੀਰਲੇ ਦਮ ਤੱਕ ਲੜੂੰਗਾ। ਉਹਨਾਂ 4 ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਊਗਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦਿਵਾਉਣੀਆਂ ਅਤੇ ਪੀੜਤਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿਵਾਉਣਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਅਹੁਦੇ ਦਾ ਲਾਲਚ ਹੈ। ਪਰ ਹੁਣ ਕੁਝ ਕੁ ਆਪਾਂ 4 ਫਰਵਰੀ 1986 ਨੂੰ ਵਾਪਰੀ ਅਤੇ 14 ਅਕਤੂਬਰ 2015 ਨੂੰ ਵਾਪਰੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦਾ ਸੁਮੇਲ। 4 ਫਰਵਰੀ 1986 ਨੂੰ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ, ਕੁਝ ਗਰਮ ਖੂਨ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ 5 ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਅਗਨ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਰੋਸ ਵਜੋਂ ਰੋਸ ਮਾਰਚ ਕਰਦਿਆਂ ਅਤੇ ਗੋਲੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਨਾਲ 4 ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਅੱਜ ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਲਿੱਤਰਾਂ ਜੀ ਨੇ ਮੀਡੀਏ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸੁਣ ਕੇ ਲੂ ਕੰਡੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ 4 ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ ਭਾਈ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਿੱਤਰਾਂ, ਭਾਈ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਬਲਤੀਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਭਾਈ ਝਿਲਮਨ ਸਿੰਘ, ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਸਹਿਕਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਡੈਥ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ। ਦੂਜੇ 3 ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਇਹ ਚੌਥਾ ਸਹਿਕਦਾ ਸੀ। ਇਹਨੂੰ ਮੁੱਢਲੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ, ਡਾਕਟਰੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਮੰਗਾਓ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਜਲਦ ਹਸਪਤਾਲ ਜਿੱਥੇ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਫਰ ਕਰਤਾ ਜਲੰਧਰ ਲਈ, ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਬੁਲਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਅਤੇ ਲਾਂਬੜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਥਾਣੇ ਵਿਖੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਘਟਨਾ ਹੈ ਉਹ ਹੋਰ ਵੀ ਦੁਖਦਾਇਕ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਹਾਜ਼ਰ ਸੀ, ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ 4 ਦਾ ਵਾਰਸ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫਲਾਣੇ SHO ਕੋਲ ਜਾਓ, ਫਲਾਣੇ DC ਕੋਲ ਜਾਓ, ਫਲਾਣੇ SSP ਕੋਲ ਜਾਓ। ਪਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਅਗਨ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ, ਅਣਪਛਾਤੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੇਣ ਤੋਂ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਰਨਾਲਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਉਹ
जिहड़ा पिछले लंबे समय तो कई दहाकियां तो पंथ दे नां ते वोटा मंगदा आ रहा, सत्ता का आनंद माणदा आ रहा, वह सुरजीत सिंह बरनाला की अगवाई वाली अकाली दल की सरकार दे विच कौन सन? एस एस पी मुहम्मद इजहार आलम। कौन सन डिप्टी कमिश्नर? दरबारा सिंह गुरु। मुहम्मद इजहार आलम नूं बाद दे विच बादल सरकार ने किन्ने वड्डे वड्डे अहुदे दित्ते, वो आपां गां जाके गल करनी है। दरबारा सिंह गुरु नूं चोणवी लड़ाई ते ओ प्रिंसीपल सैकटरी रहे, चीफ सैकटरी रहे, देखो कित्थों तक उहनां नूं बादल सरकार ने सहूलतां दित्तियां ते उहनां नूं भदौड़ राखवें हल्के तो चोणवी लड़ाई गई। अज भी वह बादल सरकार दे नेड़लियां चोणे आ मुहम्मद इजहार आलम 6 जुलाई 2021 इस दुनिया ते नहीं रहे, पर उन्हां दी धर्म पत्नी नूं अकाली दल बादल ने मिनिस्टर बनाया, मंत्री बनाया। ये गल्लां सारियां ध्यान मंगदियां ने। हुण आपां थोड़ी जी गल कर लीए, 1 जून 2015 नूं पावन सरूप चोरी हुंदे ने, 24 ते 25 सितंबर दी दरम्यानी रात नूं डेरा प्रेमी डेरा सरसा दे शरधालू शरेआम पोस्टर ला के मान लैंदे ने कि तुहाडा वड्डा गुरु साढ़े कब्जे च है, तो जेकर तुसीं साढ़े बाबे की फिल्म नहीं चलन दित्ती तो असीं तुहाडा वड्डा गुरु कब्जे च लै लिया। वो 12 अक्टूबर नूं बेअदबी कांड नूं अंजाम दे दिंदे ने। 14 अक्टूबर नूं शांतमई धरने ते बैठियां संगतां ते पुलिसी अत्याचार ढाया जांदा है, गोली चलती है बत्तियां वाला चौंक कोटपुरा विखे ते बहबल कलां पिंड विखे। वो 2 सिख नौजवान शहीद हुंदे ने, किशन भगवान सिंह नैमी वाला, गुरजीत सिंह बिट्टू वासी सरावां। उस वेले समानता की हुण गल करदे आं आपां। समानता यह है कि उस वेले बैबल कलां जिहड़े बैठे सी शांतमई धरने ते बैठे पंथदर दी, उन्हां ते परचा दर्ज कर दिता गया। जिहड़े कोटपुरा बत्तियां वाले चौंक च बैठे सन जिन्हां ते पुलिसी अत्याचार ढाया गया, उन्हां ते परचा दर्ज कर दिता गया। उस तरह 4 फरवरी 1986 नूं जिहड़े शांतमई रोस मार्च कर रहे सी उन्हां ते गोली चलाई, 4 सिख नौजवान शहीद किए, 12 जख्मी होए, पर उन्हां ते परचा दर्ज कर दिता गया। इस तो अगली गल आपां एक ब्रेक तो बाद करांगे। ब्रेक तो बाद तुहाडा सारयां दा स्वागत है। आपां गल कर रहे सी नकोदर कांड ते बैबल बरगाड़ी ते कोटपुरा गोलीकांड नाल संबंधित घटनावां दी। बैबल ते कोटपुरा गोलीकांड तो बाद जां बरगाड़ी बेअदबी कांड तो बाद बादल सरकार दी पुलिस ने जस्टिस जोरा सिंह कमीशन दा गठन किया, पर जस्टिस जोरा सिंह कमीशन दी जांच रिपोर्ट अज तक बाहर नहीं आन दित्ती। इस तरह 4 फरवरी 1986 नूं जिहड़ा कांड वापरिया उस लई जस्टिस गुरनाम सिंह नूं जांच पड़ताल करन दी जिम्मेवारी सौंपी गई, तो वह जांच रिपोर्ट बरनाला सरकार ने अज तक बाहर नहीं आन दित्ती। बेशक सुरजीत सिंह बरनाला भी अज इस दुनिया से नहीं रहे। जस्टिस गुरनाम सिंह की जांच रिपोर्ट अते जस्टिस अजीत सिंह बैंस की जांच रिपोर्ट अज भी पीड़ित परिवार मांग रहे हैं, पर उन्होंने दिती नहीं जा रही। बहुत सारिया गलों की समानता है, ना वो 37 साल बाद इंसाफ मिले तो ना ही ये 8 साल, लगभग 8 साल हो चुके हैं, ये इंसाफ मिलन की कोई संभावना नज़र आती है। बरगाड़ी मोर्चा जारी है, बैबल मोर्चा जारी है। बरगाड़ी विखे 1 जुलाई 2021 मोर्चा शुरू होया, ते बैबल विखे 16 दसंबर 2021 मोर्चा जारी होया, जो निरंतर अजे भी जारी ने, इंसाफ की मांग कर रहे हैं। कौमी इंसाफ मोर्चा जो मोहाली तो चंडीगढ़ नूं जाना रस्ते दे विच लग चुका है, वो अंब साहब तो शुरू होया सीगा, ते अंब साहब दे नाल ही उहदा राबता बनिया होया। उन्होंने विच बंदी सिंघां दी रिहाई का मुद्दा भी शामिल कर लिया है, जो सजावां पूरियां कर चुके ने सिंघ, उन्हां दी रिहाई नहीं हो रही। हुण आपां गल करिए जस्टिस जोरा सिंह कमीशन की। उस तो बाद एक जस्टिस मारकंडे काटजू कमीशन का गठन होया, उन्हें पीपल्स कमीशन का नाम दिता गया। वो जांच रिपोर्ट बादल सरकार ने रद्द कर दिती। फिर कैप्टन सरकार ने जस्टिस रणजीत सिंह कमीशन का गठन किया। उदो बहुत कुछ सामने आया, ये भी आया कि जेड़े पीड़ित परिवार सी बादल सरकार दी पुलिस ने
पीड़ित परिवारों को इलाज करन दी इजाजत नहीं दिती। वो किसी भी हस्पताल दे विच इलाज नहीं सी करा सकते, थाने दे विच अपनी शिकायत दर्ज नहीं सी करा सकते, अपनी FIR लॉन्च नहीं सी करा सकते। ये सारा कुछ सामने आया तो जस्टिस रणजीत सिंह कमीशन की जाँच रिपोर्ट तो बाद 7 अगस्त 2018 अजीत सिंह एक नौजवान उस वेले नाबालिग सी जिहड़ी गोली लगी उहदी शिकायत के आधार पर फिर अणपछाती पुलिस खिलाफ़ मामला दर्ज होया। ये सारा कुछ अखबारों दीआं सुरखियां बन चुका है ते इलैक्ट्रॉनिक मीडिया दीआं सुरखियां बन चुका है, इसलिए वार वार दोहराया नहीं जा सकता। पर आपां फिर बापू बलदेव सिंह लित्रां जी दी उस गल वाले पासे आईए जिथे उह कहिंदे मैं कहना मैं वारस खड़ा इन्हां बच्चों का, पर उन्हां बच्चों ते मिट्टी का तेल पा के साड़ दिता गया कि बादल बरनाला सरकार च हुंदिआं बरनाला मुख्यमंत्री पंजाब की इजाजत तो बिना यह संभव सी। जेकर उस वेले डिप्टी कमिश्नर दरबारा सिंह गुरू सन कि उन्हां दी इजाजत तो बिना यह संभव सी। जेकर SSP मुहम्मद इजहार आलम सन कि उन्हां दी इजाजत तो बिना यह संभव सी, कहिंदे सानू उहदियां अस्थियां तक ना दित्तियां गईआं। अज तक उन्हां दीआं भैणां रोजाना रखड़ी दे त्यौहार मौके वो रखड़ी हाथ फड़ के अपने उन्हां भरावां दीआं कलाइयां लभदियां ने, विलकदियां ने, बेचैन ने, परेशान ने, रोंदियां ने, दुखी हुंदियां ने कि साडे भरावां दा कसूर दस्या जावे। जेकर वो इस दुनिया ते नहीं रहे तां अज उन्हां नूं इंसाफ क्यों नहीं दिता जा रहा। उस तो बाद अकाली दल दी सरकार बनदी रही 1997 तो 2002 तक बादल सरकार, 2007 तो 2017 तक बादल सरकार। 15 साल बादल सरकार बनने के बावजूद प्रिंसीपल सैकटरी बनाया गया दरबारा सिंह गुरु को, SSP तो बाद DIG IG ते DGP तक के अहुदे दिते गए, रैंक दिते गए, तरक्कियां दित्तिया गया मुहम्मद इजहार आलम नू। कौन देगा इन्हां गल्लां दा जवाब? इस बारे वध तो वध प्रतिक्रम करके दस्यो। अज भी उन्हां मापिआं दीआं अखां दे विच अथरू सुक चुके ने जिहड़े कहिंदे ने कि साडे बच्चों का कसूर दस्या जावे। उन्हां चार घरां दे विच 70 विशिया सी पर अज तक उसका इंसाफ नहीं मिलिया। जो तुहाडे कोल वोटां मंगणे आउंदे ने तां कम से कम यह सवाल जरूर किया जाए कि बेअदबी कांड की इंसाफ लई शांतमई रोस मार्च कर रहे चार सिख नौजवानों का की कसूर सी। इत्थे बैबल विखे रोस मार्च कर रहे दो सिख नौजवानों का की कसूर सी? उत्थे 12 जख्मी दसदे ने, इत्थे सैकड़े जख्मी होए सन, 100 तो ज़्यादा जख्मी होए सन, उन्हां दा की कसूर सी? सो ये सारियां गल्लां बारे तुहाडे ध्यान च करवाउणा जरूरी सी। बापू बलदेव सिंह लित्रां जी का कहना है कि उस वेले 54 नंबर FIR दर्ज होई सी। उस वेले दे उन्होंने दस्या SHO जसकीरत सिंह ने वह FIR लॉन्च की सी उन्होंने शांतमई रोस मार्च कर रहा ते ही बाद दे विच अदालत वालों वो रिपोर्ट रद्द कर दिती गई सी। इस तरह जिहड़ियां ये दो FIR लॉन्च होईयां सी एक सिटी थाना कोटपुरा विखे ते एक थाना बाजाखाना विखे, सिटी थाना कोटपुरा वाली ते थाना बाजाखाने और रिपोर्टां भी जदों देश देश दे विच पंथक जथेबंदियां सिख संस्थावां ते पंथ दर्दियां दा रोस एकदम उबाले मार लगा तो इन्हों रद्द करनिया पन बादल सरकार वो दोवें FIR, पर पुलिस ने वो फिर बाद स्टैंड कितिया। किन्ने जांच कमीशन बने, किनिया जांच एजेंसियां SIT आई जी समानता है भाई वह भी पीड़ित परिवार इंसाफ की मांग कर रहे हैं, ये भी पीड़ित परिवार इंसाफ की मांग कर रहे हैं। ये कहते हैं सानू कोई अहदे नहीं चाहिए, रुतबे नहीं चाहिए, सहूलत नहीं चाहिए, नौकरियां नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, ग्रांट नहीं चाहिए, सानू सिर्फ तो सिर्फ साढ़े उन्हना होनहार बच्चों की मौत का इंसाफ चाहिए। पीड़ितों इंसाफ मिले, दोषियों सजावं मिलन, उहदी ते इहदी समानता बारे तुहानू दस दिता गया। अज 4 फरवरी 37 साल बाद अकाल तख्त साहब विखे शरधांजलि समागम होया, उन्होंने श्रद्धा के फुल भेट किए गए। दल खालसा वालों पीड़ित परिवारों को सरपाओ की बख्शिश करके सन्मानित किया गया। ये सारे प्रोग्राम बारे तुसी वध तो वध लाइक शेयर ते प्रतिक्रम करना ना भुल्यो। प्रतिक्रम करके जरूर दसना है कि की समानता सी 1986 अकाली सरकार,
2015 अकाली सरकार, उस तो बाद बादल सरकारां, अकाली दल दीआं सरकारां बणदीआं रहीआं, अकाली भाजपा गठजोड़ दी सरकार रही। अज अकाली दल जो मर्जी दावे करे, अज भाजपा जो मर्जी दावे करे, अज कांग्रेस पार्टी जो मर्जी दावे करे, अज आम आदमी पार्टी जो मर्जी दावे करे, पर साडा इक्को ही सवाल है कि पीड़ितां नूं इंसाफ कदों मिलेगा, उन्हां पीड़ितां दा कसूर की सी। ये सवाल अज भी जवाब मंगते हैं। फिर मिलांगे चलंत मामलों नाल, पक्ष के मसलों नाल। उदों तक दिओ इजाजत। सत श्री अकाल जी।